हम लोग देख रहे हैं कि गौ माता का आए जी। दिन एक्सीडेंट हो रही है और मौत हो रही है। हुँ। इनसे हम लोग बहुत परेशान हैं। आत्मा से मतलब हम लोग कहे तो आंसू निकल जाता है हमारा। उस दिन देखे बहुत दर्दनाक एक्सीडेंट हुआ था। हाँ। अब उनको शराब पीते हैं ड्राइवर लोग, हुँ। पूर्ण रफ्तार में चलाते हैं गाड़ी नेशनल हाईवे में। अब पशु बैठते हैं रोड में, हाँ। अब रफ्तार में चलाते हैं, देखते देखते नहीं। और अब हम तो ऐसे नहीं कह सकते कि जानबूझ के कर रहे हैं कि हाँ, कलर की जो पट्टियाँ लगे हुए हैं, वे अपने खर्च पर किए कि किसी के सहयोग लिए नहीं, हैं आप? हम किसी का सहयोग नहीं लिए हैं। हम अपने घर से, अपने जेब से करके कर रहे हैं ये सब चीज़, गौ माता का सेवा।